वीडियो को देखने से पहले सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कीजिए और फिर इसके बाद आने वाले बेल आइकन के निशान पर भी क्लिक कीजिए, जिससे आपको आने वाली हमारी तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाएंगी। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप सबको पटवारी शहजादे यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको हमारी वीडियोस पसंद आती होंगी और जो भाई हमारे चैनल पे नए हैं उन सब से गुजारिश है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उसके बाद आने वाले बेल आइकन के निशान पर भी क्लिक कर दीजिएगा, जिससे आपको हमारे आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहेंगी। व्यूवर्स, हमारा वीडियोस जो होती हैं मेरे यूट्यूब चैनल पे वो मुख्तलिफ़ पर्पज़ पे होती हैं, जैसे कि ब्लॉग हो गए और एंटरटेनमेंट के हवाले से और अनबॉक्सिंग के हवाले से। तो आज जो हम जिस प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं वो है वर्ल्डिगा मिडी पांडा मिनी कीबोर्ड। तो ये मिडी कीबोर्ड है जिसको हम अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप से कंप्यूटर से हम इजीली अटैच कर सकते हैं। तो ये है वर्ल्डिगा और ये मैंने परचेज़ किया है अली एक्सप्रेस से, जो कि एक चाइनीज़ कंपनी है। और ये मुझे तक पाकिस्तान में जिस प्राइस में पड़ा है और जितने का ये मैंने परचेज़ किया है, प्राइस मैं आपको लास्ट में बताता जाऊंगा। आप वीडियो को देखते रहिएगा और चलिए बढ़ते हैं अपनी अनबॉक्सिंग की तरफ। सबसे पहले USB केबल, इसको हम साइड पे करते हैं। उसके बाद इसका कवर है ऊपर, इसको भी साइड पे करते हैं। और फाइनली हमारा सामने है हमारे मिडी कीबोर्ड। इसको हम पहले बाहर निकालते हैं, देखते हैं। व्यूवर्स, ये है मिडी कीबोर्ड। इसकी कीज़ जो हैं वो 25 कीज़ हैं और इसमें 4 नॉब्स दी हुई हैं और इसमें कुछ ऑप्शन के लिए कुछ बटन्स हैं और इसमें 8 ड्रम पैड्स दिए हुए हैं। और इसकी जो प्लास्टिक है जो अच्छी है, इसकी मतलब कि अच्छी क्वालिटी की है, अच्छी फिनिशिंग है इसकी। और इसके यहाँ पे इसको कंप्यूटर के साथ अटैच करने के लिए USB पोर्ट है। तो ये है वर्ल्डिगा पांडा मिडी कंट्रोलर कीबोर्ड। इसको ज़्यादातर यूज़ किया जाता है म्यूज़िक के लिए। जो कुछ यूट्यूबर्स और कुछ म्यूज़िक कंपोज़र जो हैं वो उसको यूज़ करते हैं म्यूज़िक के लिए। तो मुझे भी इसकी कुछ ज़रूरत थी तो मैंने इसको अली एक्सप्रेस से परचेज़ किया है और ये मुझे पाकिस्तान में तकरीबन कुछ 10 से 12 दिन के अंदर मुझे ये पहुंच गया है। वैसे तो ज़्यादातर ज़्यादा टाइम लगता है, महीना लग जाता है। जो भी आपने परचेज़ किया होता है वो आपके एड्रेस पे नहीं पहुंचता, लेकिन मेरी शायद किस्मत अच्छी थी और मुझे ये तकरीबन 12 से 14 दिन के अंदर ये मुझे मिल गया। तो इसकी प्राइस मैं आपको बताता जाऊँ लास्ट में। तो इसकी प्राइस है, ये मुझे पाकिस्तान में पड़ा है 7,500 रुपये में और शिपिंग चार्जेस को मिला के। तो ये बहुत अच्छी प्रोडक्ट है, आप इसको परचेज़ करें। और अगर आपके किसी पर्पज़ में काम में इस्तेमाल आता है तो आप इस वर्ल्डिगा पांडा मिडी कीबोर्ड आप परचेज़ करके आप इसको अपने यूज़ में ला सकते हैं। तो नाज़रीन, अगर आपको आज का रिव्यू अच्छा लगा हो, आज का अनबॉक्सिंग आपको अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर ना अच्छी लगी हो तो डिसलाइक कीजिएगा। कमेंट बार में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा और हम आपके सामने लेके आते रहेंगे ऐसी बहुत सी अच्छी वीडियोज़। और उम्मीद करता हूँ आज की भी वीडियो आपको हमारी पसंद आई होगी। तो अब मैं आप सबसे चाहूँगा इजाज़त, अब मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।